गुड मॉर्निंग क्लास। आप सभी कैसे हैं? अच्छे होंगे उम्मीद करता हूँ। आज क्लास एलकेजी को साउंड ऑफ ए करवा रहा हूँ मैं आज। टुडे वी हैव डिस्क्राइब अबाउट साउंड ऑफ ए। सबसे पहले साउंड ऑफ ए में कैप, CAP, कैप, कैप टोपी। TAP, टैप, नल। ANT, आंट, चीटी। PAN, पेन, तवा। PAT, पैट, पालतू। VAN, वैन, गाड़ी।